नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एनआर क्लासेस में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की तरफ से एक बड़ी खबर लेकर हाजिर हूँ। जी हाँ दोस्तों, खबर है दोस्तों टाइपिंग टेस्ट के बारे में, जो कि परीक्षा थी 2016 की। ये वैकेंसी थी सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक की। तो उसके जो है द्वितीय चरण की हिंदी व अंग्रेजी टाइपिंग जो है परीक्षा प्रवेश पत्र डाउनलोड करने के संबंध में सूचना है। जैसा कि आप पहले नंबर पर देख रहे हैं, ये नोटिस जारी किया गया है। चलिए दोस्तों, इसको मैं डाउनलोड कर रखा है, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ से दोस्तों हम यहाँ पे अपना ये जो है पीडीएफ फाइल यहाँ से ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम स्क्रीन पे, ये आज की तारीख दी हुई है, दिनांक 7 नवंबर 2019। आवश्यक सूचना: आयोग के विज्ञापन संख्या 26 परीक्षा 2016 सम्मिलित कनिष्ठ साहिबा कनिष्ठ लिपिक प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ साहिबा कनिष्ठ लिपिक के कुल कुल जो है 536 पदों के साथ ये परीक्षा संपन्न हुई थी, और जिसकी द्वितीय चरण की टंकन परीक्षा हेतु पाए गए 4,264 अभ्यर्थियों की हिंदी व अंग्रेजी की टंकन परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट दिनांक 13/11/2019 से 21/11/2019 को आयोजित किए जाने के संबंध में सूचना है। तो दोस्तों, आपका टाइपिंग टेस्ट है जो 13/11/2019 से शुरू हो जाएगा, उसके बाद 21/11/2019 तक ये टाइपिंग टेस्ट का चलेगा। आप नीचे यहाँ पर देख लीजिए, तिथि दे रखी हो तिथि दे रखी है 11, 13, 14, 15, लगातार ये 9 दिन तक ये टाइपिंग टेस्ट होगी। और ये टाइम दे रखा है, परीक्षा केंद्र पर पहुंचने का समय, अभ्यर्थियों की संख्या दे रखी है पूरी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप अपना जो है लिंक डाउनलोड कर लीजिए। ये देखिए, अपना प्रवेश पत्र 7/11/2019 से आयोग की वेबसाइट पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं बता देता हूँ आपको, ये ऑफिशियल आपको होम पर जाना है। होम पर जाने के बाद ये ऊपर न्यूज़ एंड अलर्ट में यहाँ पर डाउनलोड एडमिट कार्ड का ये ऑप्शन आ रहा है, जूनियर असिस्टेंट अंडर। इस पर क्लिक करने के बाद आपका इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए, डेट ऑफ बर्थ डालिए, जेंडर और वेरिफिकेशन कोड डाल के अपना एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, यही न्यूज़ थी जो आपको देनी थी। उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन शुभ हो।